पूर्णिया के उगना महादेव मंदिर में आज अंतर्राष्ट्रीय मैथिली परिषद की बैठक आयोजित की गई। बैठक में अंतर्राष्ट्रीय मैथिली परिषद के संस्थापक व राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर धनाकर ठाकुर भी शामिल हुए। बैठक में मिथिलांचल की पृष्ठभूमि और इसके विकास पर भी चर्चा की गई। Anyway, वो चिट्ठी लिखल थी जगह शाह आलम सेकेंड 1800 ईस्वी में जवाब दिल के है अंग्रेज के लिखल के है। अंग्रेज के तो चल ही है मैं अंग्रेज के तो राज मिले, लेकिन मुगल बादशाह के तो वो सब माने चले सब काज अपने मुने पड़े चले। जेना कि अंग्रेज के लापट जेना कि 1763 के टाइम में मुगल बादशाह के माने मराठा से सब काज करे। एक्चुअली में भारत के मराठा से आजाद कर लेते टोटल सिवाय दिल्ली के पुराना दिल्ली छोड़कर सब मराठा के अंतर्गत चले यहाँ पे। लेकिन नहीं अलग इशू है जेना कि बोले हमारा मिथिला लेल जखन वो लिखलक आलम सेकेंड अंग्रेज के अंग्रेज सभी बातें नहीं मानल। वो लिखल के मिथिला का हमेशा अलग रहा है, इसको अलग रखे ध्यान करें। आया सोचो वो 17 से 18 साल में जब दूसरा साल में दूसरा 20 साल फिर आई मान लीजिए मोटा मोटी दूसरा 30 साल फिर 28 साल के जेनरेशन मानल जाए हमारा 200 जनरेशन में की अंतर हो गए अंतरिम हो गए दूसरा जो मंदिर है अब तक की लिखल है हिंदू में लिखल है। देखिए रोज से कमांड होता है हमारे भाषा चल गई हमारे संस्कार के बहुत चीज बदल हमको बचा के रख लो। लेकिन बहुत चीज में हमारा पश्चिम भारत के इन्फ्लुएंस पड़ी हमरा से सीखत से नहीं। प्रथम शैलपुत्री है द्वितीय ब्रह्मवादी नहीं हो ब्रह्मचारिणी नहीं हो आगे कहे सब सब पुजारी सब पुराण सब है सिंदूरा वर्णन तेसरा दिन से शुरू हो जाए आगे। लेकिन ये पुराण पाठ सब में जैसे बता वैसे 2 ईस्वी के हमारा लगे आगे दिखा दे पाए। तब तक हमारा 8 लाख आदमी जो कोसी बेट में फंसा हुआ है दोनों में उसका तो उद्धार नहीं हो सकता है। आप उधर मिथिला स्टेट बनाइए, हम लोग भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कहेंगे हमारा भी मिथिला स्टेट बने जैसे पंजाब पाकिस्तान और दोनों में है। दोनों का चीफ मिनिस्टर बैठेगा आपके जो इंटरनेशनल लाइन है उसको सम्मान करते हुए और हम लोग का समस्या चुटकी में सॉल्व हो जाएगा। कहाँ बांध बने नहीं बने